जूस कैसे बने? चलो यार थोड़ा सा शॉपिंग करके आती हूँ। अरे ये चुड़ैल फिर से यहाँ आ गई। नहीं नहीं मुझे मत उठाना। अरे सुंदर चीज देखी नहीं, लड़की हमेशा पीछे पड़ी रहती है। अरे पागल लड़की, थोड़ा धीरे से। अरे अरे मेरे भाई बहनों को अलग क्यों कर दिया? आप मेरे साथ क्या करने वाली हो? अरे ये जेली क्यों डाल रही हो? अरे ये क्या करने वाली हो मेरे साथ? अब तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? अरे अरे अभी से क्यों डाल रही हो? अरे तुम मुझे क्या बना रही हो? अरे पागल लड़की, तुम क्या क्या डाली जा रही हो मेरे अंदर? अरे बस भी करो पागल लड़की। अरे इतना मत हिलाना, मुझे चक्कर आ रहा है। अरे तुम क्या करने वाली हो? ये तो खा ली। और आप लोग क्या देख रहे हो? लाइक सब्सक्राइब करके मुझे कमेंट कर देना।